हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, मैं आज कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के ऊपर बात करने जा रहा हूं, स्पेशली कोरोना वायरस एंड इट्स डिफरेंट स्टेज। हम सब जानते हैं कि कोरोना वायरस अभी फिलहाल पूरा दुनिया में कोहराम मचा चुका है, जो वन सिटी ऑफ चाइना से शुरुआत हुआ है, अभी पूरा दुनिया में फैल गया, थामने का तो नाम ही नहीं ले रहा। इसका कोई भी वैक्सीन या मेडिसिन नहीं निकला है, लेकिन हम लोग अपने आप को सिक्योर करके अपने आप को कुछ चीजें से बचा के रख सकते हैं, जो हम इसके चपेट में नहीं आएंगे। तो दोस्तों, मैं पहला बात कर रहा हूं कि सर्दी, काफ, जुकाम, इसका भी 3 स्टेज होता है। पहला स्टेज जो हम उसको बोलते हैं नॉर्मल स्टेज, जो नॉर्मल स्टेज में साधारण रूप से हमारे भारत देश में 70 से लेकर 80% लोगों का ये काफ या सर्दी साधारण रूप से होता है। और इसका कारण जो है, इसका कारण है एयर पोल्यूशन और वाटर पोल्यूशन। ये लेवल में किसी को घबराने की जरूरत है नहीं। ये गर्म पानी अगर पिएंगे, अगर कुछ आप डाइट मेंटेन अच्छा करेंगे तो ये ठीक हो जाएंगे। दूसरा स्टेज जो होता है, अगर आपका काफ हो, अगर उसके साथ भी बलगम निकलता होगा या स्लीपरी कुछ चीज आपके मुंह से निकलता होगा, तो आप कतई घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अगर आपके शरीर में एलर्जी है, किसी प्रकार की एलर्जी है, तो इस प्रकार की काफ या बलगम वाला काफ आपका निकाल सकता है, आप भी घबराना नहीं। तीसरा चीज होता है, अगर आपका फ्लू जैसा बीमारी लगा हो तो आपको फीवर या स्नीजिंग या बुखार आ सकता है। ये कारण है आपका अंदर में फ्लू जैसा बीमारी है, जैसे बर्ड फ्लू या स्वाइन फ्लू। इसका कारण है आप अगर चिकन ज्यादा खाते होंगे या फार्म का मुर्गी खाते होंगे या पिग्स खाते होंगे। अकॉर्डिंग टू द इंडियन काउंसिल ऑफ मेडिकल रिसर्च ICMR, कोविड-19 को पेंडेमिक स्टेज भी बोला गया है। अगर आपके शरीर में कोविड-19 का या कोरोना वायरस का लक्षण हो तो आपको क्या क्या साइन एंड सिम्टम्स दिखाई देगा। पहला बात है, आपको सर्दी या काफ होगा। सर्दी के साथ आपका नाक में पानी बहना शुरू हो जाएगा। काफ होगा, वो काफ आपका ड्राई होगा, शॉर्ट थ्रोट होगा, आपको गले में दर्द होने लगेगा, आपको वोमिटिंग जैसा महसूस होगा, आपको डायरिया भी हो सकता है, आपको निमोनिया भी हो सकता है, और सबसे बड़ी बात है कि सांस लेने में आपको दिक्कत होंगे। और ये सारा चीज अगर आपको दिखाई दे रहा है तो मैं आशा करता हूं कि आप प्लीज तुरंत डॉक्टर के पास जाइए या डॉक्टर को आप काउंसल करिए, क्योंकि आपको कोरोना वायरस का संभावना हो सकता है। बीइंग ए रेस्पॉन्सिबल सिटीजन ऑफ आवर कंट्री, ये हमारा दायित्व है, हमारा ड्यूटी है कि हम गवर्नमेंट इंस्ट्रक्शन को फॉलो करें, उनका रूल्स एंड रेगुलेशन को माने, हमारे घर में रहे, लोगों को भी घर में रहने के लिए सलाह दे, लोगों को इंस्पायर करें। हम अगर हमारे अंदर कुछ प्रॉब्लम देखते हैं तो तुरंत डॉक्टर को कंसल्ट करें, और उन लोगों को भी हम कोऑपरेट करें। हम अपने अंदर कॉन्शियस हो जाए, अपने हेल्थ के ऊपर कॉन्शियस हो जाए, अपने डाइट के ऊपर कॉन्शियस हो जाए, अपने आस पास को साफ सुथरा रखें। दोस्तों, अपने आप के ऊपर कुछ वादा करते हैं कि हम कुछ चीज़ें नहीं करेंगे, जैसे हम क्राउडेड प्लेस में नहीं जाएंगे, हम पार्टियाँ नहीं बनाएंगे, हम ट्रैवलिंग नहीं करेंगे, बस में नहीं जाएंगे, ट्रेन पे नहीं जाएंगे, फ्लाइट में नहीं जाएंगे, और हम लोग क्या करते हैं, अननेसेसरी डॉक्टर के पास या लाइब्रेरी में नहीं जाएंगे, हम लोग रेस्टोरेंट में खाना खाने नहीं जाएंगे, क्योंकि हम लोग घर पे ही खाना खाएंगे। उसके बाद हम लोग क्या नहीं करेंगे, अनहाइजीनिक कंडीशन में नहीं रहेंगे, हम अपने हाथों को, अपने शरीर को अच्छी तरह साबुन से या सैनिटाइजर से धोएंगे और दूसरों को भी हेल्प करेंगे। तो मैं आशा करता हूँ मेरे दोस्तों के ये जो इंस्ट्रक्शन मैंने आप लोगों को बोल चुका हूँ, आपको भी फ़ायदा मिले, और इसी के कारण आप लोग ये वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, दूसरों को भी अलर्ट कीजिए। दोस्तों, अगला वीडियो जो है कोरोना वायरस एंड इट्स डिफरेंट स्टेज के ऊपर कुछ बात रखेंगे। मैं आशा करता हूँ कि आप लोगों को ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। आप प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को दबाना मत भूलिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। सो डियर फ्रेंड्स, बी हेल्दी एंड वेल्दी एंड हैव ए नाइस लाइफ। जय हिंद, जय भारत।